ये पता है क्या है? हल्दी। अब इसको मैं खाने वाला हूँ। पता है क्यों? क्योंकि अब ये जो मौसम चल रहा है, इससे कई लोगों के गले में खरांश, खिचखिच, जलन, सूजन, खांसी, जुकाम रहता है। क्योंकि बदलता मौसम है। अब तक तो गर्मियाँ थी, एकदम से बरसात होने लगी तो वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, गले में बैक्टीरिया पहुंच जाते हैं। सबसे अच्छा इलाज है 1 चम्मच हल्दी, मतलब छोटी चम्मच है, बड़ा चम्मच का आधा। इसको मुंह में डालिए और कम से कम 10 से 20 मिनट तक, बहुत देर तक रखना है और फिर सटक जाइए धीरे धीरे। मतलब इसका जो लार है वो गले से उतरना चाहिए, एकदम से आपको खाना नहीं है। ये जितना देर आप उसको मुंह में रखते हैं उतना आपको बेनिफिट मिलता है। ये टॉन्सिल वॉन्सिल सबको ठीक कर देती है।